मैं डॉक्टर मुज़म्मिल हुसैन। मैं आपको होम्योपैथी एक दो और दवाई मेडिसिन शेयर कर रहा हूँ। एक दवा और शेयर कर रहा हूँ जिसका नाम है रूमेक्स क्रिप्स। रूमेक्स क्रिप्स एक होम्योपैथी दवा है, एक प्लांट किंगडम की दवा है। ये दवा प्लांट से तैयार किया जाता है। जिन महिलाओं और पुरुषों को किसी भी कारण से खांसी हो गई हो, या कोई ठंडे पानी से पीने से खांसी हो गई है, यदि फ्रिज के पानी पीने से खांसी हो गई है, या कोल्ड ड्रिंक पीने से खांसी हो गई हो, या ठंडी हवा लगने से खांसी हो गई हो, या बहुत अधिक ठंडी चीज़ें इस्तेमाल करने से खांसी हो जाती है। और खांसी इतनी होती है, खांसते खांसते उनके मुंह का लाल हो जाता है। इतनी ज़्यादा खांसी होती है, रात के समय खांसी, दिन के समय खांसी, शाम के समय खांसी, खांसी से परेशान हो जाते हैं। कभी कभी सूखी खांसी होती है, कभी कभी गीली खांसी होती है। खांसी का धमक से, खांसी की वजह से कभी कभी पेशाब हो जाती है, पेशाब के कतरे बाहर जाते हैं। इतनी खांसी होने की वजह से कभी कभी पेशाब हो जाती है। तो रूमेक्स क्रिस्पस 30 नंबर का इस्तेमाल कीजिए। इसके साथ कॉस्टिकम इस्तेमाल कीजिए और इतनी दवा इस्तेमाल कीजिए आप। रूमेक्स 30 2 बूंद सुबह 2 बूंद शाम, या 4 बूंद सुबह 4 बूंद शाम। और ये दवा चर्म रोग में काम अच्छी करती है। खुजली बहुत अधिक होना, छोटे छोटे दाने होना पैर हाथ में, बहुत खुजलाता, कपड़ा उतारने में खुजली हो जाना, बिस्तर पर जब सोने जाते हैं तो बहुत ज़्यादा खुजली होती है बदन में, शरीर में बहुत ज़्यादा खुजली होती है। खुजली की वजह से सो नहीं पाना, बहुत ज़्यादा खुजली हो जाती है, खुलाते खुलाते कभी खून निकल जाती है। ये दवा उस रोग में काम करती है, चर्म रोग में भी अच्छी दवा अच्छी काम करती है। रूमेक्स 30 2 बूंद भी ले सकते हैं, सब 3 बूंद ले सकते हैं। 3 बूंद सुबह 3 बूंद शाम। और इसके साथ कॉस्टिक में इस्तेमाल कीजिए 200, और सुसुम पानी का इस्तेमाल कीजिए। सुसुम पानी का इस्तेमाल कीजिए आप, डेली सुसुम पानी का इस्तेमाल कीजिए। और एक काढ़ा बता रहा हूँ खांसी के, इसमें मेडिसिन मिलती है बाज़ार में। आप काढ़ा इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं तो लौंग रात में दबा लीजिएगा। एक लौंग लीजिए, दाँत के नीचे दबा लीजिए सोने के टाइम, पूरी सुरसुरी बंद हो जाएगी खांसी की, और नींद भी अच्छी आएगी। बस लौंग को दबाए रखना है। दबाने के बाद जब खांसी की सुरसुरी ठीक हो जाती है तो उसे निकाल दीजिए। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें।